तो हेलो फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आपको खुद टाइपिंग करके दिखाऊंगा। उसके बाद जो आपको टाइपिंग करने के बारे में टिप्स एंड ट्रिक्स आपको जो बताऊंगा, किस तरीके से जो मैंने 2 महीने में इतनी स्पीड गेन करी। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। मैं हूं सुबह और आप देख रहे हैं सुबह ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। तो फ्रेंड्स, ये टाइपिंग स्पीड है सिर्फ 2 महीने के अंदर की। अगर आप भी जानना चाहते हैं किस तरीके से टाइपिंग की जाती है, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, क्योंकि यहाँ पर जो मैं इससे भी रिलेटेड, टाइपिंग से रिलेटेड जो है टिप्स एंड ट्रिक्स डालता रहूँगा। तो वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस जरूर कर दीजिएगा। मैं मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक केयर।